वेलकम बैक टू माई चैनल एमजे पैशन फॉर फूड। आई एम योर फ्रेंड जसप्रीत और आज मैं आपके लिए बहुत ही स्क्रम्पशियस जिंजर गार्लिक करी की रेसिपी लेकर आई हूँ। दोस्तों, इस एक खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट होती ही है, साथ ही में ये बहुत हेल्दी होती है, स्पेशली इन विंटर्स। जिन लोगों को बॉडी पेन होता है या फिर जॉइंट पेन की प्रॉब्लम है, उन लोगों के लिए ये करी बहुत ही अच्छी है। दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करना, शेयर करना, और जिन लोगों ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे बने हुए रेड बटन पे क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन उन तक पहुँचे। तो आइए देखते हैं इस डिलीशियस करी को बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है और इसकी रेसिपी क्या है। इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं 2 गार्लिक बल्ब्स। ये अप्रॉक्सीमेटली 25 ग्राम्स है। इसको मैंने छील लिया है। साथ में मैंने लिया है 30 ग्राम जिंजर, जिसे मैंने छील के रफली चॉप कर लिया है। 2 मीडियम साइज़ के अनियन लिए हैं, इसे भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स लिए हैं 3 टेबलस्पून है। 3 मीडियम साइज़ के टमाटोज़ लिए हैं। आप टमाटोज़ आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। 2 पिकल्ड ग्रीन चिलीज़ लिए हैं। पिकल्ड ग्रीन चिलीज़ की रेसिपी मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, मैं लिंक आपके रेफरेंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मसालों में मैंने लिया है कश्मीरी रेड चिली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, टर्मरिक पाउडर, गरम मसाला एंड सॉल्ट टू टेस्ट। अब एक मिक्सर जार में हम रफली चॉप्ड अनियन को डाल देंगे और इसकी पेस्ट बना लेंगे। अनियन का पेस्ट मैंने बना लिया है। अब इसी जार में हमने जिंजर एंड पिकल्ड ग्रीन चिली और साथ में हम गार्लिक भी ऐड कर देंगे और इन सबको पीस लेंगे। जिंजर, गार्लिक और ग्रीन चिली को मैंने पीस के बिल्कुल पेस्ट बना लिया है, फाइन। अब एक नॉनस्टिक पैन में मैंने 5 to 6 टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है और इसको गरम कर लूँगी मैं। इसे आप रिफाइंड ऑयल, मस्टर्ड ऑयल, घी या फिर बटर से किसी से भी बना सकते हैं। तेल गरम हो गया है। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी अनियन की पेस्ट। इसको हम रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। 1 मिनट अनियन की पेस्ट को रोस्ट करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जिंजर, गार्लिक एंड ग्रीन चिली का पेस्ट और इसको अच्छे से मिक्स करके हम रोस्ट कर लेंगे। विंटर्स के लिए ये करी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, बिकॉज जिंजर गार्लिक गर्म होते हैं और ये हमारी बॉडी को वार्म रखने में हेल्प करते हैं। जब तक हमारा मसाला भुन रहा है तब तक हम अपने टमाटोज़ की भी प्यूरी बना लेंगे मिक्सी में। मसाला हमारा अच्छे से रोस्ट हो गया। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपने स्पाइसेस। सबसे पहले कश्मीरी रेड चिली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, टर्मरिक पाउडर, मसाला एंड सॉल्ट टू टेस्ट। इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटो प्यूरी। इसको अच्छे से मिक्स करके अब हम रोस्ट करेंगे। अब इसको हम भूनेंगे तब तक जब तक कि हमारा जो मसाला है वो तेल छोड़ ना दे। मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है, देखिए इसने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1 गिलास पानी। पानी आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बिकॉज आप कितनी करी की कंसिस्टेंसी क्या रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंगली ही उसमें पानी ऐड कीजिएगा। देखिए इतनी कंसिस्टेंसी रखी है मैंने। अब इस तरह से इसको एक बॉयल आने तक हम इसको अच्छे से पकाएंगे। देखिए करी को अच्छे से बॉयल आ चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स। थोड़ी सी हम गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। देखिए अब हम गैस फ्लेम को बंद कर देंगे। जिंजर गार्लिक करी जो है वो बनके तैयार हो चुकी है, गर्मा गर्म। आइए इसे अब हम सर्व करते हैं। गार्लिक करी को मैंने सर्व कर दिया है। इसे मैंने गार्निश किया है कोरिएंडर लीव्स के साथ। ये बहुत ही डिलीशियस होती है खाने में। आप इसे चाहें तो एज अ सूप सर्व कर सकते हैं और चाहें तो एज अ साइड डिश चपाती या राइस के साथ सर्व कर सकते हैं।
आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना कमेंट सेक्शन में। मैं आपके पास लौटूंगी एक नई वीडियो और एक नई रेसिपी के साथ। टिल देन बाय बाय।